हेलो एवरीवन, वेलकम टू सैम घोड़के चैनल। तो सैम घोड़के चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज एक महीने वाले अपडेट लेके आया हूँ आप सबके लिए। तो जो अभी फ़िलहाल 2 दिन पहले आरआरबी एनटीपीसी का मेंस का रिज़ल्ट लगा है सीबीटी 2 का। तो उसके रिगार्ड वो तो जिन जिन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है उनको अब आगे की प्रोसीजर फॉलो करनी है, जो कि है टाइपिंग टेस्ट के लिए। टाइपिंग टेस्ट के लिए उन्होंने एक नोटिफिकेशन दी है कि इस नोटिफिकेशन में ये डिटेल दिया गया है कि आपको 25 तारीख तक 25/7/2022 तक आपको जो लैंग्वेज चूज़ करना है टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो उसमें इंग्लिश या हिंदी दोनों में से आप कौन सी भी एक लैंग्वेज चूज़ कर सकते हो। तो उसके लिए आज मैं वही आपको दिखाने वाला हूँ कि जो लैंग्वेज कैसे आप टेस्ट कर सकते हो, लैंग्वेज अपनी टाइपिंग की कैसे कंफर्म कर सकते हो, वो आज हम देखने वाले हैं। चलिए तो शुरुआत करते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स में एक वेबसाइट है, तो वेबसाइट की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। वहाँ से आप सीधा उस पेज पे पहुँच जाओगे। ये वेबसाइट मुंबई रीजन की ऑफिशियल वेबसाइट है। तो इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे ये जो दिख रहा है, इसको क्लिक टू न्यू अपडेट क्लिक किया, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दूसरा टैब ओपन हो जाएगा। तो आपके सामने दूसरा पेज ओपन हो जाएगा और इनमें से डिटेल यहाँ पे दी गई है, आप देख सकते हो। क्लिक टू सिलेक्ट लैंग्वेज, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके जो नेक्स्ट पेज है, आपका लॉगिन का पेज ओपन हो जाएगा। तो हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे आपका लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। लॉगिन पेज ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर आपका रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर दोनों में से कौन सा भी एक यहाँ पे डिटेल डालना है, और उसके नीचे आपका डे मंथ ईयर ये डालना है। और ये जो कैप्चर दिख रहा है नंबर्स, वो प्रॉपर्ली सेम टू सेम यहाँ पे नीचे फिल करना है। फिल कर को आपको यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। तो वो मैं पूरी डिटेल्स डाल के लेता हूँ। तो आपके सामने ऐसा ओपन आपका जो डिटेल्स है वो आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे ऊपर आपका रोल नंबर दिया गया है, और यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, और आपके यहाँ पे आपका नाम, और उसके नीचे आपका फादर नेम, और उसके नीचे आपका डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। और उसके नीचे जिस ऑफिस में जिस जोन में आपने अप्लाई किया है उस ऑफिस का नाम आ जाएगा। और उसके नीचे रेड कलर में आप देख सकते हो, इस रेड कलर में दिया है प्लीज सिलेक्ट लैंग्वेज। तो इसके आगे आपको यहाँ पे 2 लैंग्वेज दिख रही है, इंग्लिश या हिंदी, जो भी आपको कंफर्टेबल है वो लैंग्वेज पे आपको क्लिक करना है, और यहाँ से आपको OTP के लिए अप्लाई करने हैं। तो हम यहाँ पे इंग्लिश के लिए ओपन करते हैं। तो हमने इंग्लिश चूज़ किया। इंग्लिश चूज़ करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे OTP के ऊपर क्लिक करना है। ऊपर OTP आ जाएगा, तो मैं यहाँ पे OTP डाल लेता हूँ। तो यहाँ पे हमने OTP डाला है, तो वेरीफाई करेंगे। आपको OTP नहीं आया तो आप रिटर्न से OTP यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। और ये डिटेल डालने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करने के बाद सक्सेसफुल आ गया है। तो इस प्रकार हमारा लैंग्वेज टेस्ट का लैंग्वेज हमने सिलेक्ट कर लिया है। तो फिर से हम लॉगिन करके देखेंगे कि आप क्या दिखा रहा है वहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे दिखा रहा है आपकी डिटेल्स पूरी, और यहाँ पे सिलेक्टेड लैंग्वेज इंग्लिश, तो ये दिखा रहा है। तो ये कंप्लीट हो गया। तो हमारा जो लैंग्वेज है वो कन्फर्म हो चुका है। तो आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। इस वीडियो के अंदर आपने कुछ सीखा हो तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि न्यू कुछ अपडेट गवर्नमेंट जॉब रिलेटेड कुछ भी न्यू अपडेट आए तो मैं इस चैनल पे लेके आता हूँ, चाहे बैंकिंग रिलेटेड, SSC रिलेटेड कुछ भी न्यू अपडेट हो तो मैं लेके आता हूँ। तो इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक कीजिए। और आपके मन में कुछ डाउट हो तो नीचे आप कमेंट कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग। हैव अ नाइस